अगर आप बार बार खांसी, गले की खराश या सांस लेने में दिक्कत महसूस करते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। ये वो नुस्खे हैं जो ना सिर्फ आजमूदा हैं बल्कि आपको बताते चलें कि 100% नेचुरल हैं, कुदरती हैं। ना कोई दवाई, ना कोई साइड इफ़ेक्ट, घर के आम अज्जा से इंशाअल्लाह मुकम्मल आराम। सबसे पहले जानते हैं कि बार बार खांसी, गले की खराश या सांस फूलने की वजूहात। अस्सलाम वालेकुम, अनम होम रेमेडी चैनल में खुश आमदीद। सर्दी, धूल या एलर्जी की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। अगर आपका इम्यून सिस्टम जो है, क़ुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर है, तब भी ऐसा मसला हो जाता है। अगर आपके सीने में बलगम का जमा होना ये प्रॉब्लम है, तब भी आपको खांसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। आपको सांस में रुकावट का मसला हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तब भी आपको ये मसाइल हो सकते हैं। तो लेकिन अगर आप कुदरती तरीके से इनका इलाज करते हैं, इसे समझते हैं, तो इसका जो असर है ये कुदरती इलाज का देर पा होता है और इसका असर बहुत अच्छा और गहरा होता है कि ये परमानेंट रिजल्ट देता है। तो मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी ज़बरदस्त रेमेडी, जिसमें आपको चाहिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा छील कर आप बारीक उसको काट लेना है। इसके अलावा 1 चम्मच खालिस शहद आप ले लें, 1 चुटकी काली मिर्च ले लीजिए। माइट भी आपने ये नुस्खा पहले भी सुना हो, लेकिन ये अज्जा को मामूली समझ के इग्नोर नहीं करना चाहिए। इनके बहुत ही फ़ायदे हैं, बहुत इफ़ेक्टिव है। आपने अदरक को कूट कर इसका रस निकाल लेना है। इसमें आप शहद और काली मिर्च मिक्स कर लीजिए और 1 चम्मच आप सुबह, 1 चम्मच रात सोने से पहले इसका इस्तेमाल करें। आप 3 दिन में आपको नज़र आएगा कि आपकी खांसी में कितना ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिला है। ये जो अदरक है ना, ये बलगम को निकालता है, शहद गले को नरम कर देता है और जो काली मिर्च है ये सांस की जो नाली है ना, उसको साफ़ करती है, खोलती है। ये नुस्खा बच्चों के लिए महफूज है, लेकिन आप 8 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को थोड़ा सा दे सकते हैं। अगर आप ये रेमेडी यूज़ नहीं करना चाहते तो मैं दूसरी रेमेडी आपके साथ शेयर करती चलूँ। आपके साथ ज़्यादा रेमेडीज़, ज़्यादा नुस्खे शेयर करने का मकसद होता है कि अगर किसी के पास एक रेमेडी बनाने का, एक नुस्खे बनाने का अज्जा नहीं है, तो वो दूसरी रेमेडी यूज़ कर सके। आपको चाहिए 5 अदद लौंग, क्लोव्स, 1 कप पानी ले लीजिए, 1 चम्मच शहद ले लें। लौंग को आपने पानी में 10 मिनट के लिए दरमियानी आंच पर उबाल लेना है। उसके बाद आपने जब ये नीम गर्म रह जाएगा ना, तो आपने छान कर इसमें शहद मिलाना है और आप इसे दिन में 2 बार भी पी सकते हैं, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले। ये जो लौंग है ना, ये खांसी के जो जरासीम होते हैं उनको ख़त्म करती है। सांस की नाली में मौजूद इन्फेक्शन है ना, उसको भी ख़त्म करती है। जो गले की खराश है, सूजन है और दर्द है, उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। अब रेमेडी नंबर 3 की बात करें तो आपको पता है ये सदियों से इस्तेमाल होने वाली रेमेडी वो है हल्दी वाला दूध। 1 गिलास दूध लें, आधी चम्मच, छोटी चाय की चम्मच हल्दी ले लें, हल्दी का पाउडर, 1 चम्मच शहद ले लें। दूध को गर्म कर लीजिए, इसमें हल्दी डालें। जब नीम गर्म हो जाए ना, तो इससे आप इसमें शहद मिलाकर इस्तेमाल करें। रात को सोने से पहले आपने 1 गिलास इसका पीना है। हल्दी में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये जिस्म के अंदर स्वेलिंग है ना, वो उसको कम करती है। ये गले के दर्द के लिए और खांसी को भी फ़ौरन आराम देने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब मैं बहुत ही ज़बरदस्त थेरेपी की बात करूँगी, वो है स्टीम लेना। आपने एक प्याला लेना है, उसमें गर्म पानी डाल लीजिए, चंद पत्ते आप पुदीने के डालें या आप यूकलिप्टस ऑयल डाल सकते हैं, 2 कतरे। पुदीना फ्रेश डालें तो क्या ही बात है। तौलिया अपने सर पर डालकर ना 5 मिनट के लिए स्टीम लेनी, भाप लेनी है। इससे पता सांस की नाली साफ़ होती है और बलगम भी नरम होकर निकल जाती है। ये नाक की जो बंदिश है उसको भी खोलती है ये स्टीम करना, और सांस लेने में आसानी पैदा होती है। ये दमा या एलर्जी वाले जो अफराद है ना, उनके लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब मैं बात करूँगी एक और ज़बरदस्त कहवे की, वो है 1 लहसुन की कली, लेकिन होनी चाहिए देसी, 1 चुटकी कलंजी और 1 कप आप पानी ले लीजिए। आपने इन सब चीज़ों को पानी में डालकर ना पकाना है कि पानी आधा कप रह जाए। दरमियानी आंच पे, तेज़ आंच पे नहीं पकाना। और फिर जब ये नीम गर्म रह जाए तो छान कर आप इसे दिन में 1 बार पी सकते हैं। इससे आपकी सांस की नाली में मौजूद बैक्टीरिया है वो भी ख़त्म हो जाएंगे। आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग होगा, मजबूत होगा। खांसी, नज़ला, बुखार सब में ये फ़ौरन आराम देता है। इसके अलावा बात की जाए नेक्स्ट रेमेडी की, तो उसमें एक शरबत बनाने का तरीका बताती हूँ जो बहुत फ़ायदेमंद है। जिसमें आपको शहद चाहिए, लेकिन खाली शहद चाहिए 2 चम्मच। अदरक का रस आपने लेना है 1 चम्मच। अदरक को कूट कर उसका रस निकाल लीजिए।
या जैसे भी आप निकाल सकें। और नीम गर्म पानी आधा कप ले लें। सुबह नहार मुँह आपने ये दोनों चीज़ें इस पर नीम गर्म पानी में डालकर ना पीना है। ये जो है ये गले को नरम करता है, खांसी को कम करता है और एलर्जी और जो गले की जलन होती है ना उसको भी ये जो शरबत है ये ख़त्म करता है। आपको मैं इसके साथ एहतियाती तदाबीर भी बताऊंगी। अगर आप एहतियात करोगे ना, अगर आप परहेज़ करोगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। कहते हैं ना परहेज़ इलाज से बेहतर है, तो ठंडी चीज़ों से परहेज़ कर लें। ज़्यादा आपने पानी पीना है, जितना ज़्यादा हो सके पानी पीजिए। भाप रोज़ाना लें जब आपको खासकर ये प्रॉब्लम हो, और नीम गर्म पानी से गरारे भी कीजिएगा तो आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे मज़ीद वीडियोज़ के लिए अनम होम रेमेडी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।